स्थिति अलग ही है। 4-6 दिन पहले अखबार में पढ़ा गंगा के प्रदूषण को लेके, कितने दशक बीत गए हम लोग को सुनते कि गंगा प्रदूषित है और उनकी सफाई चल रही है, और वो अभी तक स्थिति जस की तस, कुछ अलग खबर हमें पढ़ने में दशकों से नहीं मिली इसके अलावा। तो और एक जो लाइन थी ना कि गंगा का पानी आचमन के लायक भी नहीं, तो ऐसी उसके बाद 2-3 दिन तक दिमाग में वो घूमती रही, और एक कल्पना क्या, जो विस्मृत अतीत था वो जागा, वो मेरा ही अपना, कि ऐसे पानी लेके गंगा का देखा और गंदा था तो छोड़ दिया, आचमन नहीं किया। तो मुझे अपने ही याद आ गया वो अखबार की लाइन से। तो उसमें मुझे लगा कि जैसे गंगा का मानवीकरण हुआ हो, और वो गंगा अगर सामने खड़ी हो, और अगर जो हम करके आए उस अपराध बोध से ग्रस्त होके हम सोचने लगे कि देखें तो कहें कि जो गंगा सबको पतित पावन करने वाली, इस स्थिति में तो आप छोड़ के वहाँ चले आते हैं, तो इसका कौन है दोषी और वो क्या करे। तो मेरा जो अपराध बोध था वो गंगा की व्यथा में आ गया, और वो संवाद है गंगा का संवाद है, और वो संवाद वो एक नौका से कर रही है, वो किसी मानव से भी नहीं करती, क्योंकि वो उसको बराए लगते हैं कि उसकी व्यथा नहीं समझेगी, क्योंकि उसके व्यथा के कारण तो वही है। तो वो इसके साथ में शुरू कर रही हूँ। तट पर वो स्त्री झुकी रुकी फिर ठिठकी थी। तट पर वो स्त्री झुकी रुकी फिर ठिठकी थी। किनारे से जो भरी खुल गई वो अंजुली थी। उसमें पानी जो अंजुली में भरा अपना, वो अंजुली पानी देख के वो खुल गई। तट पर वो स्त्री झुकी रुकी फिर ठिठकी थी। किनारे से जो भरी खुल गई वो अंजुली थी। ठहरे हुए पानी में अब हलचल मची थी। ठहरे हुए पानी में अब हलचल मची थी। खुल गई वो आंखें जो अब तक मूंदी थी। ठुकराए हुए उस पानी की चेतना जगी थी। ऊँघते उस छोर पर भोर उतरी ही अभी थी। वो पानी में जैसे ऐसे जागा, जैसे कि अचेतन था, और भोर हुई और जाग गया, जिनसे उसको आभास हुआ क्या स्थिति उसकी। ठुकराए हुए उस पानी की चेतना जगी थी। ऊँघते उस छोर पर भोर उतरी ही अभी थी। स्त्री ने जल में तैरती देखी कुछ गंदगी थी। स्त्री ने जल में तैरती देखी कुछ गंदगी थी। नदी तो आचमन के लायक भी नहीं थी। किनारों में सिमटी बहती वो गंगा नदी थी। स्त्री को वो गंगा बड़ी मलिन सी लगी थी। यही थी वो सुरसरिता जो स्वर्ग से चली थी। उसे तो लगा बड़ी क्लांत, बड़ी ही थकी थी। दिखती जो नौका चुपचाप किनारे खड़ी थी। हमेशा की वो नौका मौन बोल ही पड़ी थी। ऐसी व्यथा देख के शायद नौका भी जो स्थिर रहती है, शांत रहती है, वो उसके भी बोल निकल आए। दिखती जो नौका चुपचाप खड़ी थी। हमेशा की नौका वो मौन बोल ही पड़ी थी। झिझकती एक लहर सिमटी पास खड़ी थी। लगा जैसे हौले से उससे कुछ कह रही थी। दुर्रा कर नौका हिली, कहो सुन रही हूँ मैं। लहर ने कहा जो बह रही है वही गंगा हूँ मैं। कभी घुटती हूँ तो कभी घट जाती हूँ मैं। कभी घुटती हूँ तो कभी घट जाती हूँ मैं। तट की सीमा में कैद ठहर नहीं पाती हूँ मैं। उसको थोड़े से स्नेह और सम्मान की चाहत थी। अपने आचमन की उस अपमान से वो आहत थी। चाहती थी कि कर ले वो भी थोड़ा विश्राम। आई थी वो शायद सदियों की मिटाने थकान। गला रुंध गया उसका, भावातिरेक था प्रबल। उपेक्षा की व्यथा से द्रवित उसकी आंखें हुई सजल। गंगा की स्थिति ऐसी है कि गंगा इस अपमान से आहत होके अगर द्रवित भी होती है तो ये किसको दिखेगा? पानी में उसकी आंखों का भी पानी बह जाएगा। गला रुंध गया उसका, भावातिरेक था प्रबल। उपेक्षा की व्यथा से द्रवित उसकी आंखें हुई सजल। ये चरित्र डुबोते औरों के पाप, ये चरित्र डुबोते औरों के पाप और तैरती गंदगी। बोली कि धोती ठोती बहाती हूँ मैं सारी जिंदगी। अपमान और उपेक्षा की बढ़ाती हूँ सहन शक्ति। मुक्ति तो देती हूँ पर नहीं मेरी अपेक्षा है भक्ति। क्या करूँ किससे कहूँ अपनी गाथा कथा, तुम इस
स्त्री हो शायद समझोगी मेरी ये व्यथा। अब ये वो संवाद कर रही है नौका से, जो कि किसी वो स्त्री जो उसका पानी आचमन का फेंक के चली आई है, उससे वो संवाद करती नहीं, क्योंकि उसको लगता नहीं कि ये एक समान धरातल पे वो उससे बात कर सकती है। उसको नौका, जड़ नौका में ज्यादा संवेदना दिखती है। क्या करूं, किससे कहूं अपनी गाथा कथा, तुम स्त्री हो शायद समझोगी मेरी ये व्यथा। पार लगाने का काज तुम भी करती हो, अनथक मेरे ही जैसे तुम भी ढोती हो बोझ बड़े अकृतज्ञ। मुझ पुनीता को मिलता है संग पाप और मैल का, क्या संसार में कोई साथी था ही नहीं मेरे मेल का। मैं बिना रुके प्यासी ही बहती रहती लगातार, अपना ही पानी पी नहीं सकती बिना परिष्कार। तन का मैल, मन का पाप और नालों का उद्धार, करती ही जाती हूँ, करे जा रही हूँ खुद पर अत्याचार। खुद में बहते आते नाले देख, मैं कभी तक नहीं छोड़ती, पत्थर मलबे को समाये हुए बहाव की मर्यादा नहीं तोड़ती। भावुक हुई वर्षा से द्रवित तरल, जब बारिश का पानी आता है तो जैसे लगता है ना कोई रो के भावुक होके रो के बहा जा रहा है। भावुक हुई वर्षा से द्रवित तरल, मैं रास्तों से मुंह नहीं मोड़ती, ताप की पीड़ा से दुर्बल विरल हुई मंदधार से घाट जोड़ती। जब ताप बढ़ता है तो पानी कम हो जाता है, गंगा के पानी की धार पतली हो जाती है, लेकिन घाट से वो नाता बनाए रखती है, वो छोड़ के नहीं जाती, वो अपनी मर्यादा में बनती है, नियम अनुशासन मानती है। तो खुद में बहते आते नाले देख, मैं कभी तक नहीं छोड़ती, पत्थर मलबे को समाये हुए बहाव की मर्यादा नहीं तोड़ती। भावुक हुई वर्षा से द्रवित तरल, मैं रास्तों से मुंह नहीं मोड़ती, ताप की पीड़ा से दुर्बल विरल हुई मंद धार से घाट जोड़ती। जन्म मरण जीवन भरण, जीवन पोषण करती तो जीवन भरण एक शब्द योग में इस्तेमाल किया है। जन्म मरण जीवन भरण सब पथ पर सत्कार किया, बोलो तो मानवता ने क्यों मुझसे भीषण प्रतिकार लिया। पातक को पावन करूं ले सिद्धि उतरी मैं स्वर्ग से, खुद ही दूषित हो गई भ्रष्ट पतित इस संसर्ग से। मानवता को हमेशा पाला पोषित भी किया है और उबारा है, पर मेरे प्रवाह की उदारकता को आज के समाज ने नकारा है। फिर भी मेरी धारा परामर्श का फिर से देती है सहारा है। लक्ष्य और गंतव्य साधो, लक्ष्य और गंतव्य साधो, इसी ने हर संस्कृति को संवारा है। धारण करती हूँ मैं भी धर्म की धार को, यहाँ गीता जैसे कर्म का उपदेश देती है। गंगा शायद हम सब लोग ये धारा के इस प्रवाह में ये देख सकते हैं। धारण करती हूँ मैं भी धर्म की धार को, कर्तव्य को, निरंतर कर्म के प्रवाह को, चिरंतन गतिशीलता के इस बहाव को, उपलब्धि और उद्धार के पवित्र भाव को। मेरी अनवरत यात्रा, यहाँ ये गंगा मानवता को एक चेतावनी दे रही है कि भले ना मेरा उद्धार करो, लेकिन मेरी अपनी यात्रा मेरा उद्धार करने के लिए पर्याप्त है, तुम अब अपनी सोचो। मेरी अनवरत यात्रा ही मलिन से निर्मल होने का है मेरा साधन। पर्वत से उतर, मैदान से गुजर, अंततः मुझे मिलता है सागर। मेरी अनवरत यात्रा ही मलिन से निर्मल होने का मेरा है साधन। पर्वत से उतर, मैदान से गुजर, अंततः मुझे मिलता है सागर। सारे मालिन्य को खपा वहाँ, मेरा तो होता है सहज उत्कर्ष। अब सारा जितना भी यहाँ से दूषित पानी है, कुछ भी है, सागर में खप के खत्म होता है अंत में। वो फिर से ताप से उठती है भाप बन के और ऊपर मिल जाती है, फिर से शुद्ध होके वो पहाड़ से बह के आती है। सारे मालिन्य को खपा वहाँ, मेरा तो हो सहज उत्कर्ष। मेघ मिलाप से, बादलों से जो मिलाप होता है इस भाप का, मेघ मिलाप से भाप भार, हिम हो पर्वत बिखरता सहर्ष। मेघ मिलाप से भाप भार, हिम हो पर्वत बिखरता सहर्ष। जलधारा की गति है तब, जिससे भागीरथी बनी पतित पावनी है। अपना भगीरथ अब स्वयं बन, अपनी जीवन गति तुझे ही साधनी है।